अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए साउंड इफ़ेक्ट तो लाजमी है। कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स ये मैंने आपको सैंपल दिए, इसको सुने फिर आगे चलते हैं। इसके लिए आपने इस वेबसाइट पे आ जाना है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसका नाम भी मैं ये साइड पे शो करवा रहा हूँ। यहाँ से आप लोग ट्रेंडिंग जो है वो साउंड इफेक्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, 1 बाय 1 सुनकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो अब तक पहुँचती रहे टाइम टू टाइम। थैंक यू।